क्या आपको बार बार सर्दी, खांसी या बुखार हो रहा है? तो जानिए 3 सबसे आसान और असरदार दवाइयाँ। बुखार आने पर पैरासिटामोल टेबलेट 500 mg। गले में खराश या सूखी खांसी हो, डेक्स्ट्रोमेथोफन सिरप। जुकाम और नाक बंद हो, लेवोस्टिराज़िन टेबलेट। इन दवाइयों को डॉक्टर की सलाह के अनुसार सही डोज में लें और ज़्यादा दवा खाने से बचें। अलर्ट रहिए, हेल्दी रहिए। ऐसे आसान हेल्थ टिप्स के लिए साक्षी हेल्थ स्टूडियो को सब्सक्राइब करें।